हेलो एवरीवन। बज रहा है दोपहर का 1 और घर में देखिए कितना अच्छा वाइब्स आ रही हैं। बिल्कुल इतनी हरियाली, इतनी ग्रीनरी हो रखी है, आप यकीन नहीं मानेंगे। मेरे घर का टेम्परेचर हमेशा नॉर्मल टेम्परेचर से 2-3 डिग्रीज कम रहता है जस्ट बिकॉज ऑफ दिस सिंगल ट्री। ये एक ट्री इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है और इतना ज़्यादा घर को ठंडा रखता है कि बस पूछिए मत। अगर आपको भी अपने घर में ऐसी ठंडक चाहिए, आपको भी अच्छी सांसें चाहिए, आपको भी पोल्यूशन का लेवल कम चाहिए, तो प्लीज़ अपने घरों में सब एक एक पेड़ तो ज़रूर लगाएं। देखिए ग्रीनरी कितनी ज़्यादा है और बच्चे इतनी आराम से खेल रहे हैं इतनी धूप में भी बिना किसी दिक्कत के। तो प्लीज़, और इतने सुंदर सुंदर प्लांट्स, रोजेज़, सब कुछ खिल रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। स्काई भी देखिए आज तो बहुत ही क्लियर हो रखा है। तो प्लीज़ डू प्लांट ट्रीज, save earth, save your planet and save your life. Subscribe for more. Bye bye. Like it.